कमेंट्स में एक शिकायत में बार बार देखता हूँ कि बहुत लोगों को अपने गले में कफ अटका हुआ सा महसूस हमेशा होता है। जब वो बात करते हैं या फिर खाना खाते हैं या फिर सो के उठते हैं तो ऐसा फील करते हैं कि उनके गले में कफ अटका हुआ होता है। तो उसके लिए एक बहुत ही आसान से रेमेडी है। तो आपको बस 5 चिमटी काले जो मिर्ची आते हैं, ब्लैक पेपर, उसकी पाउडर लेनी है और उसमें थोड़ा सा शहद मिलाना है और उसे दिन में 3 से 4 बार चाट लेना है। ट्राई कीजिए कि ये आप रात को सोते वक्त और सुबह ब्रश करने के बाद लेंगे तो आपको बहुत ही जल्दी ये कफ पतला होकर बाहर निकलता सा दिखाई देगा।